हेलो दोस्तों, आज पोल्यूशन इतना बढ़ गया है कि उसकी वजह से हमें खांसी, एलर्जी और अस्थमा जैसी बीमारियां हो जाती है। उसको ठीक करने के लिए मैं आपके लिए उपाय लेके आए जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम 8 पत्ती रमा तुलसी के और 8 पत्ते हम श्यामा तुलसी के लेते हैं और 1 चम्मच हम 8 दाने हम दखनी मिर्च के लेते हैं। इनको मिलाकर हम अपना एक पेस्ट तैयार करते हैं। पेस्ट बनाते हैं और 1 चम्मच हम इसमें शहद मिलाते हैं। इस पेस्ट को बनाकर हम सवेरे खाली पेट इसका सेवन करते हैं। इससे जिसको खांसी है उसको हम 3 दिन इस्तेमाल करते हैं, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और जिसको अस्थमा है उसके लिए हम ये 40 दिन निराहार लेंगे, सेवन करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। आपको ये काफ़ी आराम मिलेगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप शेयर कीजिए।